ये देखो मेरी पांडा वाली कैंडी और ये रही मेरी एंजल वाली कैंडी और मेरे पास तो सिर्फ ये सुंदर फूल है। तुम्हारे जैसा तो इतने सारे मेरे पास फूल हैं। इन लोगों ने तो हमारी बेइज्जती ही कर दी। अंकल क्या आप भी मेरे लिए एक प्यारी सी कैंडी बना सकते हो? ठीक है बेटा, मैं अभी बना देता हूँ। बस आप अपने दोस्तों से कह दे कि मेरी वीडियो को लाइक कर दे। ठीक है अंकल, आप लोग जो भी वीडियो को देख रहे हो प्लीज लाइक कर देना। ठीक है बेटा, अब देखो तुम मेरा कमाल। मैं तुम्हारे लिए एक इतनी सुंदर फ्लावर वाली कैंडी बनाऊंगा कि तुम्हारे दोस्त भी देखकर हैरान हो जाएंगे। अरे वाह अंकल, ये कैंडी तो बहुत सुंदर लग रही है। मेरे दोस्त तो पागल ही हो जाएंगे इसे देखकर। थैंक यू अंकल बनाने के लिए कैंडी। दोस्तों ये देखो मेरी फ्लावर वाली कैंडी। अरे वाह यार, ये तो बहुत सुंदर है। थोड़ा मुझे भी खाने को दो। क्या कहा? मैं तो बिल्कुल नहीं देने वाला हूँ।